हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप भी अपने फ़ोन Realme C12 में कीबोर्ड हाइट को कस्टमाइज़ करना चाहते हैं और कीबोर्ड टाइपिंग साउंड इनेबल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने मोबाइल सेटिंग्स में जाएंगे। मोबाइल सेटिंग्स में जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। उसमें जाएंगे हम लोग। एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड का ऑप्शन दिखेगा। उसमें हम लोग सिंपली टैप करेंगे। उसमें जाने के बाद आपके मोबाइल स्क्रीन पे कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा जिसमें बहुत से ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको सिंपली सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है जो है जी बोर्ड का। उस पर हम लोग जाएंगे सिंपली। तो यहाँ पे भी आपको बहुत से ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो हम लोग सबसे पहले वाले नंबर पे जाएंगे जो है प्रेफरेंस का। प्रेफरेंस पे जाएंगे और अगर आपको अपने कीबोर्ड का थीम चेंज करना है तो मैंने उस पर भी वीडियो बनाया हुआ है, तो आप मेरे चैनल पे जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। और अगर वो वीडियो आपको अच्छी लगे तो उसे भी लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए हम लोग वापस इस पे आते हैं। तो प्रेफरेंस पे जाने के बाद हम लोग स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक वन हैंड मोड है। जैसे आप अगर आप इस पे टाइप करेंगे तो अगर आप राइटी हैं या लेफ़्टी है तो आप उस तरह से अपना वन हैंड कर सकते हैं, कीबोर्ड को इधर उधर मैनेज कर सकते हैं। और हम लोग और नीचे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो उसी के नीचे में है कीबोर्ड हाइट का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको टैप करना है। यहाँ पे टैप करेंगे तो बहुत से आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो है एक्स्ट्रा शॉर्ट, शॉर्ट, मिड शॉर्ट, नॉर्मल। तो यहाँ पे नॉर्मल पे आपका रहेगा। तो यहाँ पे आपको अगर शॉर्ट करना है या फिर टॉल पे करना है तो आप उस तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब जैसे मुझे यहाँ पे टॉल पे करना है तो यहाँ पे मैं मिड टॉल पे टैप कर दूँगा सिंपली। तो यहाँ से अब आपको 20 से कट करना है। तो मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे जो मेरा कीबोर्ड है वो मिड टॉप यानी मीडियम टॉल हो चुका है। तो इस तरह से आप अपने कीबोर्ड की हाइट को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और अब जो टाइपिंग साउंड है उसको इनेबल करना है तो उसी के नीचे साउंड ऑन की प्रेस है, तो उसको आपको सिंपली टैप करना है। तो यहाँ से आपका जो टाइपिंग साउंड है वो इनेबल हो जाएगा। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करूँगा तो उसका आपको साउंड सुनाई देगा, जस्ट लाइक ऐसे आपको साउंड सुनाई देगा। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में टाइपिंग साउंड को इनेबल कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।